हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। तो चलिए आज हम शुरुआत करते हैं एक नए चैप्टर की, दैट इज इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, चैप्टर नंबर 3 ऑफ 12th क्लास। और अगर हम बोलें नाउ दैट इज सेकंड चैप्टर, बिकॉज फर्स्ट चैप्टर आपका सॉलिड स्टेट वो आपके 11th में शिफ्ट हो चुका है, तो हम कह सकते हैं दैट इज द सेकंड चैप्टर ऑफ 12th क्लास इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। आइए स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहला क्वेश्चन, वेरी बेसिक क्वेश्चन, व्हाट इज इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। सो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री इज दैट ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री, और वी कैन से द ब्रांच ऑफ साइंस विच डील्स विद द स्टडी ऑफ प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम एनर्जी रिलीज ड्यूरिंग स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन। दैट मीन्स कि द केमिकल रिएक्शन विच रिलीज द एनर्जी, सो द प्रोसेस ऑफ कन्वर्जन ऑफ दैट एनर्जी इंटू इलेक्ट्रिसिटी इज कॉल्ड इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। और इन अदर वर्ड्स वी कैन से कि द प्रोसेस ऑफ या द ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री विच डील्स विद द कन्वर्जन ऑफ केमिकल एनर्जी इंटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज कॉल्ड इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। सो नाउ व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। सो देर आर सो मेनी इम्पोर्टेंस ऑफ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री लाइक दैट इन द प्रोडक्शन ऑफ मेटल्स लाइक सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, एल्यूमिनियम एंड सो एंड ऑल द मेटल्स। In electroplating, I think all the students have listened about electroplating in 9th or 10th class. Purification of metals and batteries and cells used in various instruments. So these are the some importance of electrochemistry. Now the question arises, what are conductors? I think you have already read about the conductors in 8th or 8th, 9th, 10th class. Substance that allow electricity current, electric current to pass through them are known as conductors, and generally there are two types of conductor. First is metallic conductor, or we can say electronics conductor, and second one is electrolytic conductors or electrolytes. Okay, so metallic conductor क्या होते हैं? Metallic conductor और electronic conductors की अगर हम बात करें कि दो सब्सटेंस विच अलो द इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रिक करंट टू पास थ्रू देम बाय द मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, दैट मीन्स वन एलिमेंट डोनेट द इलेक्ट्रॉन्स एंड अनदर एलिमेंट्स विल गेन द इलेक्ट्रॉन्स आर कॉल्ड मेटेलिक कंडक्टर्स, और सिंपली दिस इज द केस ऑफ मेटल्स। सो दैट इज द ओनली द मूवमेंट ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स, एंड वी नो वेरी वेल कि मेटल्स ऑलवेज डोनेट द इलेक्ट्रॉन्स। सो सेकेंड वन इज इलेक्ट्रोलाइटिक केमिस्ट्री और इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर और इलेक्ट्रोलाइट्स। So we can see the substance which allow the passage of electricity through their fused state or aqueous solution. That means fused state or aqueous solution means, fused state means melting state we can say. Aqueous solution means the solution may be water. And undergo chemical decomposition are called electrolytic conductors. For example, aqueous solution of acid, base and salt. That means just a very basic example. कि अगर हम पानी के अंदर नमक डिजोल्व कर दें, सिंपल NaCl, एंड देन वी पास द इलेक्ट्रिसिटी, सो दैट द सॉल्यूशन ऑफ NaCl विद वाटर दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन, एंड दैट टाइप ऑफ कंडक्टर इज कॉल्ड इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर। अंडरस्टैंड? सो नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज रिडॉक्स रिएक्शन, एंड आई थिंक मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स एंड यू हैव ऑलरेडी रीड यू ऑलरेडी डन अबाउट द रिडॉक्स रिएक्शन इन 11th क्लास। सो नाउ question is that what is the difference between the redox reaction what we read in 11th class and now in 12th class. So first question, what is redox reaction? A reaction in which oxidation and reduction take place simultaneously. What is the meaning of simultaneously? That means ki both oxidation and reduction take place in a single container. Simultaneous means if oxidation will take place then reduction will also take place. So that is the meaning of simultaneously. Redox reaction may be of two types. Which one? First, direct redox reaction, what we have already done in 11th class, in which both oxidation and reduction take place in a single container. A very basic example, suppose we have a test tube and we mix the in test tube we fill copper sulfate and then we mix zinc granules, then what happens? Zinc will replace the copper sulfate, copper, and it will form zinc sulfate and copper sulfate. That means this is an example of direct redox because both oxidation and reduction take place inside the beaker only.
Now the second one is indirect redox, in which oxidation and reduction take place in different containers. That means ki the oxidation will take place in one container and reduction will take place in another container. So the flow of electron will take so much distance, so we can use that electrons to for any purpose. Okay, so these are the two types of redox, direct redox and indirect redox. Direct redox ke bare mein hum logo ne 11th class mein padha hai. Now 12th class mein hum jo karne ja rahe hain, hum log karenge hum indirect redox. Okay, so now indirect redox means samajh mein aa gaya hame ki indirect redox ka kya matlab hai hame, ki oxidation hame alag container mein karwana hai aur reduction alag container mein karwana hai, ki taki electrons ko flow karne ke liye thoda sa distance mil jaye, thoda sa hame time period mil jaye, ताकि उन इलेक्ट्रॉन्स का हम यूज़ करके कुछ नया पर्पज, कुछ हम उसको सेल्फ तैयार करें या हम उसको एज ए इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करें. सो नाउ क्वेश्चन राइज कि व्हाट इज इलेक्ट्रोकेमिकल सेल और एंड इलेक्ट्रोलाइटिक सेल. ओके, तो इलेक्ट्रो दैट मीन्स ये दोनों ही सेल हमारे किस पे डिपेंड कर रही है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रिडॉक्स के ऊपर. आगे देखते हैं अभी. इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का ये हमारा सेटअप है और दैट वन द इलेक्ट्रोलाइटिक सेल. Now see what is the difference between these two cell. Ki in electrolytic cell we have taken two different beakers, electrochemical cell we have taken two different beakers, this one and second one is this. In both the beakers we have used different electrodes, one electrode and another electrodes. Okay, and one we used a salt bridge. Now we will discuss later ki what is salt bridge. And these both the electrodes get connected with the help of voltmeter. So this is the setup of electrochemical cell, or simply known as galvanic cell. What happened in this cell? Then one electrode will act as a anode and will donate the electrons and convert into ions. Okay, suppose M is a metal, any metal just like zinc. It will donate two electrons and convert into Zn2 positive and two electrons it will donate. Okay. And what happened at that cathode side, that it will gain these electrons and convert into simple element, pure state. And what is electrolytic cell? We have already done. Electrolytic cell means the process of passing the electricity through a solution of electrolyte, aqueous solution. That means in this cell you can see okay, we have used only single beaker and both the electrodes are placed inside the single beaker. Okay, and we are not having any type of voltmeter in the electrolytic cell, understand? So in the same electrolytic cell also we have anode, one we have cathode. But now what is the basic difference between these two, electrochemical cell and electrolytic cell? Let us see what is the difference between these two. Abhi hum baat karte hain difference between an electrochemical cell and electrolytic cell. A device used to convert chemical energy into electrical energy is called electrochemical cell. That means ki firstly we are having any chemical inside the beaker, or then we are passing the electric current, then that chemical is going to break down and chemical energy is into converting into electrical energy. Now device used to carry out non spontaneous chemical reaction, that means we are passing the electricity and through the electricity we are converting chemical energy into electrical energy. So एक बार हम फिर बात कर लेते हैं कि जो डिवाइस जो हमें हेल्प करती है केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए, फॉर एग्जाम्पल ए सिंपल इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, ए डिवाइस यूज टू कैरिड आउट नॉन स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन बाई इलेक्ट्रिकल एनर्जी, कि हमने इलेक्ट्रिकल एनर्जी पास आउट की है उसकी वजह से केमिकल एनर्जी हुई और उससे हमने एक डिवाइस तैयार की. सेकेंड, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल इट इज़ अ कम्बिनेशन ऑफ टू हाफ सेल्स. हम पीछे भी डायग्राम में देख कर आए हैं कि हमने अलग अलग दो बीकर यूज किए हैं कंटेनिंग द सेम और डिफरेंट इलेक्ट्रोड्स. उन दोनों बीकर में इलेक्ट्रोड सेम भी हो सकता है और डिफरेंट भी हो सकता है. इन द सेम और डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट्स, वो इलेक्ट्रोलाइट्स भी दोनों साइड में हम सेम ले सकते हैं, डिफरेंट ले सकते हैं. ओके, दैट मीन्स दो बीकर हम लोगों ने दो यूज किए, अलग अलग इलेक्ट्रोलाइट्स यूज किए, दोनों में अलग अलग बीकर यूज किए हैं. बट इन इलेक्ट्रोलाइटिक सेल इट इज ए सिंगल सेल कंटेनिंग द सेम इलेक्ट्रोड्स प्रेजेंट इन द सेम इलेक्ट्रोलाइट, कि बीकर भी हमारे पास एक रहेगा, उसके अंदर एक ही टाइप का इलेक्ट्रोड है, इलेक्ट्रोलाइट है, और उसके अंदर हमने एक सेम टाइप की ही इलेक्ट्रोड्स पुट की हुई है, जस्ट लाइक वी कैन यूज कार्बन इलेक्ट्रोड्स. ओके, सो नाउ इलेक्ट्रोकेमिकल सेल एनोड इज ऑलवेज नेगेटिव एंड कैथोड इज
पॉजिटिव. ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ध्यान रखने के लिए हमें कि इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के अंदर एनोड हम पे हमेशा नेगेटिव चार्ज होता है और कैथोड पे हमेशा पॉजिटिव चार्ज होता है. और इसका क्या रीजन है? बिकॉज एनोड की साइड से हमेशा इलेक्ट्रॉन्स निकल कर जाते हैं. एंड इन इलेक्ट्रोलाइटिक सेल एनोड इज ऑलवेज पॉजिटिव एंड कैथोड इज ऑलवेज नेगेटिव. अंडरस्टैंड? बिकॉज जो हमारी इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है वो हमारी डिपेंड करती है बाहर के बैटरी टर्मिनल पे. तो जो इलेक्ट्रॉन्स हमारी पॉजिटिव प्लेट से जुड़ेगी दैट इज एनोड, और जो हमारी इलेक्ट्रोड्स नेगेटिव प्लेट से जुड़ेगी दैट इज कैथोड. फ्रॉम एनोड टू कैथोड इन एक्सटर्नल सर्किट, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं हमारे वो एनोड से कैथोड की तरफ फ्लो करते हैं एक्सटर्नल सर्किट के अंदर. ओके, और अगर हम बात करें इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में इलेक्ट्रॉन्स एंटर थ्रू कैथोड्स एंड लीव बाई एनोड, कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कैथोड से एंटर करते हैं और एनोड की साइड से छोड़ जाते हैं. ओके, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल की अगर हम बात करें, सेल रिएक्शन इज स्पॉन्टेनियस, कि इलेक्ट्रोकेमिकल सेल एक बार चलना स्टार्ट करेगी, एक बार रिएक्शन होनी स्टार्ट हुई तो कंटिन्यू वो अपने आप होती रहेगी. बट इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में क्या होता है कि दिस सेल रिएक्शन इज नॉन स्पॉन्टेनियस. अब आप देखेंगे कि सपोज हमने कहीं करंट पास आउट किया हुआ है, अब जितनी देर के लिए हमने इसको स्विच ऑन किया है दैट मीन्स उसमें करंट चल रहा है तो इलेक्ट्रिसिटी रोटेट करी जाए. अभी हम बात करें सिंपल से एग्जाम्पल लेते हैं फैन की. अब हमने स्विच ऑन किया हुआ है तो फैन चल रहा है. अब बट जैसे हमने स्विच ऑफ किया तो फैन भी ऑफ हो गया. दैट मीन्स कि जो सेल जो रिएक्शन चल रही थी अंदर जो भी चीज थी हमारी दैट वॉज नॉन स्पॉन्टेनियस. इलेक्ट्रोकेमिकल सेल वी आर हैविंग ऑलवेज ए सॉल्ट ब्रिज. ओके, ना सॉल्ट ब्रिज के बारे में आगे बात करेंगे सॉल्ट ब्रिज क्या होता है. बट इन इलेक्ट्रोलाइटिक सेल वी डोंट यूज एनी टाइप ऑफ सॉल्ट ब्रिज. दैट मीन्स इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में हमें किसी सॉल्ट ब्रिज की जरूरत नहीं होती, बट इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के अंदर में सॉल्ट ब्रिज यूज करना पड़ता है. ओके, नाउ ए जनरल रिप्रेजेंटेशन ऑफ इन एन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, कि जो सबसे पहला जो सेटअप किया गया था इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बनाई गई थी उसको हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं. दिस इज द वे टू रिप्रेजेंट ए जनरल इलेक्ट्रोकेमिकल सेल. सो दिस इज द वे, जस्ट लाइक कि M1S एंड आप ऊपर से आप देख रहे हो इलेक्ट्रॉन्स का ऐसे एरो बना के दिखाया हुआ है कि जो हमारे लेफ्ट साइड में दिस वन दिस डबल एरो साइन ऑलवेज रिप्रेजेंट द सॉल्ट ब्रिज. दैट मीन्स दिस कंप्लीट इक्वेशन रिप्रेजेंट द टू हाफ रिएक्शन, दिस ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन एंड राइट साइड दिस वन इज द रिडक्शन हाफ रिएक्शन. ऑक्सीडेशन हाफ मीन्स कि एनोड ऑलवेज डोनेट द इलेक्ट्रॉन्स आर कन्वर्ट इन टू आयंस एंड दीज इलेक्ट्रॉन्स विल गो टूवर्ड्स द कैथोड साइड. That cathode ions will gain these electrons and convert into pure metal. Understand? So we can say the electrochemical cell is represented in two half reaction. That one is oxidation half reaction and second one is reduction half reaction. अगर हम sign की बात करें तो cathode positive due to the consumption of electrons. कि electrochemical cell के अंदर जब हम अगर हम एक setup की बात करते हैं तो cathode भी हमेशा positive charge दिया जाता है. कारण अभी मैंने लास्ट स्लाइड में बात की हम लोगों ने कि कैथोड की साइड हमेशा इलेक्ट्रॉन्स जाते हैं. अंडरस्टैंड? और एनोड के ऊपर हमेशा नेगेटिव साइड रिप्रेजेंट किया जाता है क्योंकि एनोड में से हमेशा इलेक्ट्रॉन्स रिलीज होते हैं. कैथोड प्लेट के ऊपर हमेशा रिडक्शन होगी और एनोड प्लेट के ऊपर हमेशा ऑक्सीडेशन होगी. तो ये कुछ बातें हमें हैं जो हमें अच्छे से दिमाग में रखनी पड़ेगी, बिकॉज यही चीज़ें हैं जो हमें कई बार कन्फ्यूज करती हैं बिटवीन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल एंड इलेक्ट्रोलाइटिक सेल. So now next, Daniell cell. That means the simplest electrochemical cell, or we can say first electrochemical cell. Okay, so वो first electrochemical cell सबसे पहले जो बनाई गई थी जिन scientists ने उनको सबसे पहले setup किया, एक तो हम उनके नाम से भी जानते हैं that is galvanic cell और voltaic cell. क्यों जान? Because उनको जो बनाने वाले जो साइंटिस्ट थे दैट वाज लुकी गैल्वेनी एंड अलेक्जेंडर वोल्टा. तो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल को हम डिफरेंट नाम से जानते हैं. फर्स्ट वन इज सिंपल इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, सेकंड वन इज गैल्वेनिक सेल एंड थर्ड वन इज वोल्टिक सेल. और उसी सेल के एक रिप्रेजेंटेशन को हम डेनियल सेल के नाम से भी जानते हैं. एन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल ऑफ जिंक एंड कॉपर मेटल्स इज नोन एज डेनियल सेल. तो दिस इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेनियल सेल. डायग्राम यू कैन से कि we having two beakers, one left beaker, right beaker. In left beaker always we place zinc sulfate solution and in right side beaker always place copper sulfate solution. In zinc sulfate solution we always use zinc electrode and in copper sulfate solution we always use copper electrode.
and both the electrodes get connected with the help of a voltmeter which will give the diffraction. So हमें ये voltmeter में total current बताएगा, total value देगा हमें कि ये cell जो है वो कितना current produce कर रही है. And now this is the salt brace. Okay, अब आप ये उल्टा एक inverted U type एक glass tube दिखाई दे रही है, that is salt brace. Salt brace के बारे में हम आगे की slide में बात करते हैं, actually salt brace होता क्या है और salt brace का हमें use कहाँ करना पड़ता है. देखिए अभी हमने बात की कि ये this is the complete example of a redox reaction. That means zinc will donate the electrons and these electrons will go through that circuit, outer circuit, and they will reach towards cathode side. That means cathode will gain these electrons. So when the reaction will complete take place, तो आगे होगा क्या कि जब electrons donate करेंगे, zinc electrons donate करेगा, तो electrons wire के through electrons तो चले जाएंगे cathode की side में, but जो zinc Zn2 पॉजिटिव आयंस बना वो कहाँ जाएगा, तो वो कहाँ गया, वो सॉल्यूशन में गिर जाएगा नीचे इधर. इसी तरह से जब कॉपर सल्फेट की साइड में इलेक्ट्रॉन्स आएंगे तो कॉपर सल्फेट विल ब्रेक डाउन इनटू Cu2 पॉजिटिव एंड SO4 2 नेगेटिव आयन. तो Cu2 पॉजिटिव आयन ने तो दो इलेक्ट्रॉन्स मिले तो वो कन्वर्ट हो जाएगा प्योर मेटल के अंदर Cu के अंदर. तो देन जो सल्फेट आयन बचा वो कहाँ गया, तो वो क्या गया, वो बीकर में ही रहेगा. सो धीरे धीरे क्या होगा, जैसे जैसे सेल आगे चलती जाएगी लेफ्ट साइड के बीकर में पॉजिटिव आयन की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी और राइट साइड के बीकर में नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, जिससे होगा क्या कि एट ए पर्टिकुलर टाइम पीरियड इक्विलिब्रियम विल मेंटेन. तो दोनों साइड में क्या आ जाएगा, इक्विलिब्रियम आ जाएगा एंड सेल विल स्टॉप वर्किंग. तो सेल अपना काम करना बंद कर देगी. अंडरस्टैंड व्हाई, बिकॉज यहाँ जब पॉजिटिव आयन और ज़्यादा गिरेंगे उनको रिफ्लेक्ट मारेंगे, इधर से इलेक्ट्रॉन्स की रिफ्लेक्शन रहेगी. सो देन वी आर यूजिंग सॉल्ट ब्रिज. सो नाउ इन नेक्स्ट स्लाइड हम देखते हैं कि सॉल्ट ब्रिज क्या है. A salt bridge is a U-type glass tube which contain inert electrolyte like KCl, KNO3, K2SO4. कि जो ये salt bridge है, एक U-type की glass tube है जिसके अंदर inert electrolytes होते हैं. अब inert electrolytes क्या होते हैं कि जो किसी भी solutions की molarity में change नहीं कर सकते. Understand? It has mainly two functions. Salt bridge के mainly दो काम होते हैं. क्या क्या काम होते हैं, First, it complete the circuit and allows the flow of current. ये क्या करता है, अंदर वाले सर्किट को कंप्लीट कर देता है. अभी आपने लास्ट स्लाइड में देखा होगा कि हमने अंदर जिसको लगाया होता, इलेक्ट्रॉन्स बाहर से फ्लो करेंगे और जो आयंस की मूवमेंट है वो फिर अंदर से हो जाएगी. दैट मीन्स कंप्लीट सर्किट हमारा पूरा हो जाएगा. सेकंड, इट मेंटेन द इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी. अभी पीछे हमने क्या बात की कि जब सेल काम करेगी कंटिन्यू तो एक साइड में पॉजिटिव आयन की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी और एक साइड में नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, तो इससे होगा क्या, सेल काम करना छोड़ देगी. सो उस टाइम पर सॉल्ट ब्रिज क्या करेगा, दोनों साइड में इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी.